चैनल न्यूज़ पार्क ऑटो इलेक्ट्रिकल्स। आज हमारे पास आया है जीतो 2024 मॉडल है। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में जो है E22 DF एरर नो स्टार्ट 50 किलोमीटर बता रहा है। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। DF का लैंप ऑन हुआ है इसमें। देखते हैं हम इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसका हम काम करेंगे महिंद्रा स्मार्ट से। महिंद्रा स्मार्ट ओके। उसके बाद हम जाएंगे इमेज सिस्टम में। पहले हम DTC इरेज करेंगे पूरी। क्लियर आउट DTC करेंगे। यस, इंडस्टमेंट का DTC पड़ा हुआ है। इसके साथ में जो है ना अपना नॉक सेंसर का DTC आओ करंट में है। नॉक सेंसर मैसेज टाइम आउट। इसका काम हमें करना पड़ेगा। हम फिजिकली चेक कर लेते हैं नॉक सेंसर का वायरिंग कहाँ डैमेज है या कुछ है, ये चेक करेंगे। पहले हमें फिजिकली चेक करेंगे। हमारे क्लस्टर में DTC है। हम पहले चेक करेंगे कि हमारा नॉक सेंसर का वायर कहीं डैमेज है या कुछ शॉर्ट वगैरह है। तो फ्यूज़ वगैरह चेक करेंगे हम। ये हमारा फ्यूज़ बॉक्स है जो ECM के बाजू में लगा हुआ है। वहाँ पे हम देख सकते हैं इसमें नॉक्स का सेंसर का फ्यूज़ है। हम चेक करेंगे। यहाँ देख सकते हैं हम 4 नंबर का जो फ्यूज़ है 10 एम्पेयर वाला, वो नॉक्स सेंसर का है ये वाला। इसको हम रिमूव करके देखेंगे कि ये गया हुआ है कि शॉर्ट है कि नहीं। फिजिकली हम देख सकते हैं फ्यूज़। फ्यूज़ हमारा डैमेज नहीं है, अच्छा है फ्यूज़। अब हम इसका वायरिंग चेक करेंगे। सेंसर हमने रिमूव कर लिया है। ये नॉक सेंसर है, इसको हमने रिमूव कर लिया है। यहाँ फिजिकली हमने चेक किया है, यहाँ कहीं पे ऊपर का कोटिंग फटा हुआ है पर वायरिंग शॉर्ट नहीं है। देख सकते हैं यहाँ पे भी कोई शॉर्ट नहीं है, वायरिंग डैमेज नहीं है। अब हम चेक करेंगे इसका वोल्टेज। इसमें 4 पिन आता है। ये जो ब्लू कलर का जो वायर है, ये ब्लैक और ब्लू है, इसमें 12 वोल्ट आना चाहिए। और जो बीच के 2 वायर है, ये जो ग्रीन है, ग्रीन पे जो येलो पट्टा, येलो वाइट ट्रैक है वो वाला, और जो रेड वाला है ये ब्लैक के साथ में जो है
पहले हम ब्लैक वायर और ब्लू वायर में सप्लाई चेक करेंगे। तो उसमें 2.5 वोल्ट आना चाहिए, और जो रेड वाला वायर है इसमें 2.5 वोल्ट, दोनों में मिलाकर 5 वोल्ट आना चाहिए। और ब्लैक वाला और जो हमारा ब्लू वाला वायर है इसमें 12 वोल्ट आना चाहिए, और ये दोनों में मिलाकर 5 वोल्ट आना चाहिए। इस तरह से हम इसकी सप्लाई चेक करेंगे। फिजिकली तो कहीं डैमेज नहीं है हमारा वायरिंग, हमने चेक कर लिया है। हम इसका वोल्टेज चेक करेंगे। देख सकते हैं हम जो ब्लैक कलर का वायर है और जो येलो कलर का वायर है ब्लू, देख सकते हैं हम हमारा ब्लू कलर का वायर और ब्लैक कलर का वायर है, उसमें 12 वोल्ट सप्लाई दिखा रही है। जो हमारा वायर है एक नंबर में है ब्लू कलर, और 4 नंबर में ब्लैक कलर है। देख सकते हैं हम 12 वोल्ट दिखा रहा है, यहाँ पे 12 वोल्ट की सप्लाई आ रही है। अब हम चेक करेंगे 4 नंबर और 2 और 3 में दोनों मिलाकर 5 वोल्ट आना चाहिए, वो चेक करेंगे हम पहले। अब हमने चेक किया है सप्लाई 4 नंबर पिन और 2 नंबर पिन में, देख सकते हैं हम 3.2 वोल्ट आया है। अब हम चेक करेंगे 4 नंबर और 3 नंबर में, देख सकते हैं हम 1.8 वोल्ट है, दोनों मिला के समथिंग 5 वोल्ट के नज़दीक हो जाता है। इसके हमारा वायरिंग जो है ओके है, सप्लाई सही आ रही है हमारी। अब हम क्या करेंगे, फिजिकली हमारा जो नॉक सेंसर है उसको हम नया रिप्लेस करके देखेंगे, रिप्लेस करके चेक करेंगे। ये हमारा पुराना नॉक सेंसर है, देख सकते हैं हमें पुराना नॉक सेंसर है हमारा। पार्ट नंबर जो है इसका 0003319N ये है। इसको हमने नया मंगाया हुआ है, ये महिंद्रा पैक मंगाया है हमने नॉक सेंसर। देख सकते हैं इसका पार्ट नंबर 00331N है, जो महिंद्रा का जेन्युइन है। इसको हम अभी क्या करेंगे, हमारे जीतों में फिक्स करेंगे और उसके बाद आगे की प्रोसेस करेंगे। हम अभी नया रेस सेंसर इंस्टॉल कर रहे हैं। इसमें 10 के 2 बोल्ट लगेंगे यहाँ पे। इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, क्योंकि एल्यूमिनियम का बॉडी रहता है, क्रैक होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। देख सकते हैं हमने प्रॉपर इंस्टॉलेशन कर ली है नॉक सेंसर की। अब हम करेंगे iSmart फिर से कनेक्ट और चेक करते हैं। ये तो बेसिक्स में जाएंगे। देख सकते हैं हमारा जो नॉक्स का DTC था वो हील्ड कंडीशन में जा चुकी है। अब हम इसको करेंगे इरेज, EMS ECU में जाएंगे। अब यहाँ से हम करेंगे इसको इरेज करेंगे DTC पहले। DTC इरेज करेंगे हम।
एस। हमारे नॉक्स सेंसर की जो DTC थी वो क्लियर हो चुकी है। अब हम करेंगे इंडस्ट्रूमेंट के टेस्ट करेंगे। हमें जाना पड़ेगा रूटीन्स पे, इसमें जाएंगे। यहाँ पे SM 5.3 में जाना पड़ेगा क्योंकि ये 2024 मॉडल है। उसके बाद हम पहले करेंगे फर्स्ट फिलिंग टेस्ट। ओके करेंगे। प्री कंडीशन जो है हमारी अचीव नहीं है क्योंकि हमारा जो DF टैंक का लेवल है वो कम है। इसमें हम DF फिल करना पड़ेगा पहले। इसमें आप 10 लीटर DF फिल करेंगे। हम DF का लेवल जो है लो है। ये टैंक के साथ जो पाइप आता है ना अपना बाल्टी के साथ, उसके साथ फिल करेंगे तो अपना DF ज़्यादा वेस्टेज नहीं होता है। आप फिल करेंगे, 10 लीटर DF फिल कर रहे हैं। दस लीटर DF फिल कर रहे हैं। दस लीटर DF हमने फिल कर लिया है। अब यहाँ जाएंगे राइट SM 5.3 राइट 1 में जाएंगे। यहाँ पे जो है सब हम रिसेट कर लेंगे। यहाँ पे पहले ये फर्स्ट फिलिंग टेस्ट जो है स्टेटस है उसे हम फिल यस करेंगे, सक्सेसफुल। उसके बाद में टैंक लेवल जो है रिसेट करेंगे, सक्सेसफुल हो गई है। उसके बाद हम जाएंगे रूटीन्स। यहाँ पे हम करेंगे फर्स्ट फिलिंग टेस्ट करेंगे हम पहले। स्टार्ट रूटीन्स 85 mm दिखा रहा है। अभी भी लेवल जो है 85 हो चुका है। यहाँ से हम टेस्ट करेंगे पहले। वापस हम जाएंगे एमिशन में। कैसा रहता है जब प्री कंडीशन अचीव हो जाती है फिर भी यह ओके का जो ऑप्शन है वो ऑन नहीं होता है। इसके लिए हमें पूरा बैक जाना पड़ता है वापस। अब फिर जाएंगे हम रूटीन्स में। SM 5.3 में जाएंगे। ऐसे SCR फर्स्ट फिलिंग टेस्ट स्टार्ट रूटीन्स करेंगे। ओके यस करेंगे। स्टेट स्टार्ट हो चुकी है हमारी। कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद हम करेंगे फर्स्ट फिलिंग टेस्ट। SCR प्रेशर प्रिपरेशन टेस्ट करेंगे। पहले हमने फर्स्ट फिलिंग की थी, अब प्रेशर प्रिपरेशन करेंगे। स्टार्ट रूटीन्स ओके करेंगे। एस ये भी टेस्ट हमारी स्टार्ट हो चुकी है। रूटीन इज रनिंग, कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद में हम थर्ड टेस्ट करेंगे, SCR एम्प्टिंग टेस्ट करेंगे। रूटीन्स करेंगे ओके यस। स्टेट स्टार्ट हो चुकी है हमारी। ये कम से कम 2 से 3 मिनट का वक्त लेगी। कंप्लीट हो चुकी है टेस्ट हमारी। हम नेक्स्ट टेस्ट करेंगे, SCR लीक डिटेक्शन टेस्ट करेंगे। ओके करेंगे एस। इस टेस्ट हमारी स्टार्ट हो चुकी है। कम से कम ये भी 2 से 3 मिनट का वक्त लेगी।
टेस्ट हमारी कंप्लीट हो चुकी है। हम नेक्स्ट टेस्ट करेंगे। डोजिंग वॉल्व ड्राइव एक्चुएशन टेस्ट ओके करेंगे। रूटीन्स ओके एस। ये भी टेस्ट हमारी स्टार्ट हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है। ड्राइव वॉल्व ड्राइव एक्चुएशन टेस्ट करेंगे। ये टेस्ट नहीं होगी क्योंकि इसकी प्री कंडीशंस अलग हैं। अब हम करेंगे डीनॉक्स SCR ऑटो यूवल टेस्ट। स्टार्ट रूटीन ओके एस करेंगे। टेस्ट हमारी स्टार्ट हो चुकी है। ये टेस्ट हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम फिर से DTC में जाएंगे, DTC चेक करेंगे। करंट में ही है अभी तीनों DTC, और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में जो है सेम कंडीशन है। अब हम इसको क्या करने का टेस्ट ड्राइव करना पड़ेगा। हमसे कम 10 से 15 किलोमीटर तक टेस्ट ड्राइव करेंगे, उसके बाद जो है DTC जाएगी है। चलो अब हम इसे टेस्ट ड्राइव करते हैं। 2 किलोमीटर टेस्ट ड्राइव की है गाड़ी हमने, और कम से कम 5-6 किलोमीटर ड्राइव करना पड़ेगा, तब ये क्लियर हो जाएगा। देख सकते हैं हमारा DTC जा चुका है, नीचे का जो एरर है वो जा चुका है। तो हम इसकी DTC चेक करेंगे। 6-7 किलोमीटर के बाद ये एरर जा चुका है। अब हम इसकी DTC चेक करेंगे क्या है। हमने टेस्ट ड्राइव करने के बाद पूरे जो एरर थे वो जा चुके हैं। अब देखते हैं गाड़ी में एरर अपना हिस्ट्री में है या नहीं, और DF का लेवल क्या बता रहा है। हमारी DTC जो है पूरी हील्ड कंडीशन में जा चुकी है। अब हम करेंगे इसको इरेज करेंगे DTC को। क्लियर कर लेंगे हम। यस DTC क्लियर हो चुके हैं। देखिए हम अपने DF का लेवल क्या बता रहा है। SM 5.1 5.3 राइट 1 में जाएंगे। दे सकते हैं हम यहाँ पे हमारा DF का जो लेवल है, टैंक लेवल 21,966 किलोमीटर बता रहा है। हमने इसको पूरी तरह से टैंक फिल कर दिया है। 20 लीटर में टोटल फिल हो गया है। वापस हम जाएंगे DTC में। देख सकते हैं हमारा DTC कुछ नहीं है, क्लस्टर में भी कोई लैंप नहीं है। गाड़ी हम स्टार्ट करके देखते हैं तो DTC आता है क्या वापस। DTC कुछ भी नहीं है हमारा। देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में इस तरह से नॉक सेंसर का जो एरर था तो हमने सॉर्ट आउट किया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। ऐसे ही मोर इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।